भाई मेरे उन सभी व्यूवर्स से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है जो इस वीडियो को देख रहे हैं कि भाई जितने फ्रीड ऑप्शन डॉग्स होते हैं ना, प्लीज उनके लिए आप लोग मुझे कांटेक्ट मत किया करो। भाई मेरा काम है उनकी सिर्फ वीडियो डालने का, क्योंकि जितने फ्रीड ऑप्शन डॉग्स होते हैं उनके ओनर्स के जो नंबर होते हैं वो आप लोग को वीडियो में मिलेंगे, और जब वो डॉग अडॉप्ट हो जाते हैं तो तब ओनर्स के नंबर जो वो मैं रिमूव कर देता हूँ। तो अगर वीडियो को कंप्लीट नहीं देखोगे तो कुछ भी नहीं मिलेगा भाई फ्री में आप लोग को। एनीवेज हमारी संडे स्पेशल वीडियो में आप लोग का स्वागत है, और आज के वीडियो में आप लोग को जबरदस्त डॉग ब्रीड के साथ साथ फ्री में भी डॉग्स मिलने वाले हैं। तो वो कौन से होने वाले हैं ये तो आप लोग को वीडियो कंप्लीट देखने के बाद पता लग जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल के आइकन को ऑल पर कर लेना ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। तो गाइस सबसे पहले जिस डॉग ब्रीड के बारे में बात कर रहा हूँ ये है कैन कॉर्सो, जो कि हमारे पास से मिल जाएंगे। और इनकी वीडियो आप लोगों को ज्यादा देखने को इसलिए मिल रही है कि भाई काफी सारे पपीज हो गए हैं, जिसकी वजह से हम लोग चाहते हैं कि पपीज थोड़ा सा जल्दी सेल हो जाए, क्योंकि और लीटर्स भी आने वाले हैं। तो इसी वजह से इन पपीज पे आप लोगों को थोड़ा बहुत डिस्काउंट और भी मिल जाएगा। तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो इन पपीज को परचेज करने के लिए तो आप लोगों को बता दूं कि दोनों टाइप के पपीज अवेलेबल हैं, ब्लू भी अवेलेबल है एंड ब्लैक भी। तो आप लोगों की जैसी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से परचेज कर सकते हो। बाकी अगर एज की बात करें तो 37 डेज के हो चुके हैं। प्राइस की बात करें तो मेल का जो प्राइस है ब्लैक कलर में वो है 28,000 पीस 28,000 रुपए, एंड फीमेल का 19,000 पीस यानी 19,000 रुपए। और जो लोग ब्लू को परचेज करना चाहते हैं उसके लिए आप लोग कॉन्टेक्ट कर लेना, उनमें भी ऊपर नीचे हो जाएगा, लेकिन ब्लू का प्राइस थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता है। तो सेकंड जो पावरफुल डॉग ब्रीड आप लोगों को देखने को मिलेगी वो है डोगो अर्जेंटिनो। भाई इस ब्रीड का एक अलग ही लेवल का क्रेज है, क्योंकि लोग बहुत ज्यादा पसंद करते हैं। इसके एक नहीं काफी सारे रीजंस होते हैं। एक तो काफी स्ट्रॉन्गेस्ट डॉग ब्रीड है, बॉडी स्ट्रक्चर काफी तगड़ा लगता है, काफी मस्कुलर, और भाई सिक्योरिटी पर्पज से जबरदस्त डॉग ब्रीड है, और फैमिलीज के लिए बहुत ही प्रोटेक्टिव भी। और ये ऑलमोस्ट प्योर व्हाइट कलर में ही आप लोगों को मिलते हैं, और जब इनकी नोज का कलर ना प्योर ब्लैक होता है तो एक अलग ही लुक निकल कर आता है। और यहाँ पर तो आप लोगों को हार्ट शेप मिलेगी। तो पपीज की क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना पड़ेगा, एक्सीलेंट क्वालिटी के पपीज है, काफी हैवी बोन है। एज की बात करें तो पपीज 39 डेज के हो चुके हैं। प्राइस की बात करें तो मेल का जो प्राइस है वो है 35,000 पीस 35,000 रुपए, एंड फीमेल का जो प्राइस है वो है 28,000 पीस यानी 28,000 रुपए। सो अगर आप लोगों का इतना बजट नहीं बन पा रहा तो डोंट वरी, आप लोगों के लिए एक ऑप्शन और भी अवेलेबल है जो है ये पपीज। लेकिन यहाँ पर आप लोगों को सिर्फ फीमेल पपी ही मिलेगी और ये सिंगल ही अवेलेबल है। तो वैसे मैं ये नहीं कहूंगा कि बहुत हाई क्वालिटी में, नॉर्मल सी क्वालिटी है, लेकिन उसके हिसाब से प्राइस भी आप लोगों को उतना ही कम मिल रहा है। वैसे दोस्तों यहाँ तक जितनी भी डॉग्स ब्रीड देखी या इनके अलावा कोई भी डॉग ब्रीड चाहिए तो एनी टाइम आप लोग मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हो। हम लोग सभी डॉग्स ब्रीड में काम करते हैं, और हमारी जो लोकेशन है वो है दिल्ली एनसीआर से। डायरेक्ट आकर परचेज करो या फिर डिलीवरी चाहिए सेफली पूरे ऑल ओवर इंडिया में डिलीवरी प्रोवाइड करा दूंगा, लेकिन एक्स्ट्रा चार्जेस पर। एंड फाइनली अगर इसके प्राइस की बात करें तो गाइस ये जो फीमेल है ये 45 डेज के आसपास हो चुके हैं, एंड इसका जो प्राइस है भाई वो है जस्ट 15,000 पीस यानी सिर्फ 15,000 रुपए। सो अब बात करते हैं हमारे बाकी के ब्रीडर्स के बारे में। और सबसे पहले जो डॉग ब्रीड आप लोग देख रहे हो ना ब्लैक कलर में है भाई, जो कि काफी रेयरेस्ट कलर है इस ब्रीड के अंदर। हालांकि ब्रीड को देखकर आप लोग समझ गए होंगे मैं बात कर रहा हूँ वन ऑफ द स्मार्टेस्ट डॉग ब्रीड के बारे में। बहुत अच्छे गार्ड डॉग्स होते हैं जिसका नाम है जर्मन शेफर्ड, और जर्मन शेफर्ड काफी एनर्जेटिक भी होते हैं। तो अगर आप लोग एक बहुत ही समझदार डॉग ब्रीड चाहिए ना, जिन्हें ट्रेन करना काफी ईजी हो और आप लोगों को क्वालिटी भी टॉप नॉच चाहिए, तो आप लोग इन पपीज के लिए जा सकते हैं, क्योंकि भाई ये जो ओनर है ये सिर्फ जर्मन शेफर्ड के अंदर ही काम करते हैं। वैसे ओनर के पास ये जितने ही पपीज अभी अवेलेबल हैं ये सभी की सभी फीमेल्स हैं, और भाई ये इंपोर्ट ब्लड लाइन से हैं, जिनके पेपर्स वगैरह ओनर आप लोगों को पर्ची दिखा देंगे। जब आप लोग फादर की क्वालिटी देखोगे ना तो सच में मजा ही आ जाएगा। और हाँ, एक चीज और आप लोग इन पपीज में देख सकते हो वो है इनका एंगुलेशन, जो कि काफी बेहतरीन है। सो अगर एज की बात करें तो पपीज जो है ये 2 मंथ्स के हो चुके हैं, एंड ओनर की जो लोकेशन है वो है शाहजहानपुर उत्तर प्रदेश से। आप लोग डायरेक्ट जाकर परचेज करोगे तो वेल एंड गुड, नहीं जा सकते तो घर बैठे बैठे भी ऑर्डर कर सकते हो, क्योंकि डिलीवरी आप लोगों को पूरे ऑल ओवर इंडिया में मिलने वाली है, लेकिन एक्स्ट्रा चार्जेस पर। एंड फाइनली प्राइसिंग की बात करें तो ओनर ने जो इन पपीज के प्राइस की डिमांड किया है भाई वो क्या 20,000 पीस यानी 20,000 रुपए, और ये जो प्राइस है ना ये फिक्स है, इसमें आप लोगों को शायद कोई डिस्काउंट नहीं मिलेगा। सो नेक्स्ट बात करते हैं वन ऑफ द क्यूटेस्ट डॉग ब्रीड के बारे में, जिसका नाम है शिट्जू। गाइस रिसेंटली मैंने शिट्जू की काफी सारी वीडियोस डाली है, तो आप लोगों को जैसी क्वालिटी जैसा कलर चाहिए ना वो आप लोग चैनल पर विजिट करके देख सकते हो, और प्राइस भी आप लोगों को काफी डिसेंट सा मिलेगा। हालांकि आजकल जो है ना डॉग्स का प्राइस भी बढ़ चुका है। भाई देखो ऑनेस्टली बताओ ना तो लोग कह तो देते हैं ब्रीडर्स को कि भाई इतने महंगे पपीज क्यों दे रहा है। भाई जब आप लोग के घर पर लीटर होगा ना, जब आप लोग उन्हें खिलाओगे तो आप लोगों को पता लगेगा कि यार कितना ज्यादा खर्चा हो जाता है। कई बार तो ऐसा होता है कि भाई फूड ही इतने का आ जाता है, इतने के पपीज सेल भी नहीं हो पाते।
और नॉर्मल फूड खिलाने से पपीज में वो क्वालिटी निकल कर नहीं आती जो उनकी होनी चाहिए, और फिर लोगों को लगता है कि नहीं यार इसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, तो भाई ब्रीडर्स करे तो करे क्या। और साथ में परचेज करते टाइम कुछ लोग तो ये भी कह देते कि भाई वैक्सीनेशन लगवा कर देना, तो भाई ब्रीडर्स को फिर बचेगा ही क्या। हालांकि यहाँ पर उन्होंने पपी डीपी लगवा रखी है और पपी जो है ये 40 डेज के हो चुके। डिफॉर्मिंग जो वो भी टाइम टू टाइम होती आ रही है, और पपीज जो ना ये इंपोर्ट ब्लड लाइन से है। बाकी क्वालिटी के साथ साथ आप लोग कलर मार्किंग देखिए जो कि काफी ब्यूटीफुल है। लोकेशन की बात करें तो भाई ओनर की जो लोकेशन है वो हो प्रीत बिहार, दिल्ली NCR से। आप लोग डायरेक्ट जाकर परचेज करो या फिर डिलीवरी लो, दोनों ऑप्शन आप लोगों को मिल जाएंगे। एंड फाइनली प्राइसिंग की बात करें तो उन्होंने जो मेल के प्राइस की डिमांड किया वो किया 18,000 रुपीज, 18,000 रुपए, एंड फीमेल के प्राइस की डिमांड किया 10,000 रुपीज यानी 10,000 रुपए। बाकी प्राइस ऊपर नीचे हो जाएगा, बार्गेनिंग कर सकते हो। तो गाइस अब बात करते हैं उन डॉग्स के बारे में जिसके लिए आप लोग इस वीडियो को वेट करते रहते हो, आई मीन फ्री अडॉप्शन के डॉग। जी हाँ गाइस, यहाँ पर जो आप लोग देख रहे हो ये है जर्मन शेफर्ड, जो कि आप लोगों को बिल्कुल फ्री में मिलने वाला है अडॉप्शन के लिए। तो भाई देखो बहुत से लोगों को ना ये डॉग फ्री में नहीं मिलेंगे। अब क्यों नहीं मिलेंगे वो भी मैं बता देता हूँ। लोग क्या करेंगे कि अभी मुझे कॉन्टेक्ट करना शुरू कर देंगे कि भाई हमें ये डॉग दे दो, जबकि मेरे पास ये डॉग्स नहीं होते। जिनके पास होते ना वीडियो में उनका नंबर भी है और उनकी लोकेशन भी है, तो पूरी देखोगे तो आप लोग को मिल जाएंगे। अगर नहीं देखोगे तो कहाँ से मिलेंगे। हाँ वैसे भी डॉग जो किसी एक को ही मिलेगा यार, सब लोगों को तो नहीं मिल सकता ना। और काफी लोग ऐसे जो 15-20 दिन पुरानी वीडियो देखकर कहते हैं कि यार उसमें फ्री में डॉग था वो हमें चाहिए। भाई डॉग जो ना ये 2-3 घंटे या नेक्स्ट डे तक अडॉप्ट हो जाते हैं। और ये चीज मैं डिस्क्रिप्शन में क्लियरली मेंशन कर देता हूँ डॉग अडॉप्ट होने के बाद, क्योंकि ओनर का जो नंबर है वो भी रिमूव कर देता हूँ और नीचे लिख भी देता हूँ कि डॉग अडॉप्टेड। बाय द वे दोस्तों, ये जो जर्मन शेफर्ड है ये एक मेल डॉग है एंड उन्होंने इसके हेयर जो है वो ट्रिम करा रखे हैं, इसी वजह से आप लोगों को थोड़ा सा हल्का लग रहा होगा। वैसे दोस्तों ओनर का ये भी कहना है कि ये जो जर्मन शेफर्ड है ये सिक्योरिटी पर्पज से काफी अच्छा है। उन्होंने इसे फार्म हाउस पे रखा था तो वहां पर ये काफी अच्छे से गार्ड करता था। एज की बात करें तो 3 ईयर्स का हो चुका है एंड ओनर की जो लोकेशन है वो है खारघर, नवी मुंबई से। डिलीवरी नहीं मिलेगी, एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, डिलीवरी किसी भी फ्री अडॉप्शन डॉग पर नहीं मिलेगी। आप लोगों को डायरेक्टली विजिट करके इन्हें अडॉप्ट करना होगा, क्योंकि बहुत से लोग मुझे भी कॉल करके कहते हैं कि रमन जी वहां से डिलीवरी करा दे, हम लोग पेमेंट दे देंगे। भाई बिल्कुल मैं तो नहीं करा पाऊंगा फ्री अडॉप्शन डॉग पर डिलीवरी, और नहीं ओनर आप लोगों को फ्री अडॉप्शन के डॉग पर डिलीवरी दे पाएंगे। और अगर आप लोग उनको पैसे देते हो ना या फिर वो पैसे मांगते हैं तो भाई मत देना, आप लोगों के साथ फ्रॉड हो जाएगा। आप लोगों को पैसे नहीं देने होते, जो फ्री के डॉग्स होते हैं वो फ्री में ही मिलते हैं। एनीवेज फाइनली अगर ओनर के मोबाइल के शुरू के 5 अक्षर की बात करें तो वो है 8169 बाकी 5 आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, और जब ये डॉग अडॉप्ट हो जाएगा तो डिस्क्रिप्शन के नंबर में रिमूव कर दूंगा। सो अगले फ्री अडॉप्शन डॉग बात करें तो भाई ये काफी क्यूटेस्ट पपी है जो है हमारा इंडी डॉग, और यहाँ पर ओनर के पास ना 2 डॉग्स अवेलेबल है। एक तो आप लोग फिलहाल देख ही रहे हैं ये क्यूट सा पपी, और दूसरा जो है वो आप लोग को आगे वीडियो में पता लगेगा। तो भाई देखो इससे बेस्ट डॉग ब्रीड ना पूरे वर्ल्ड में नहीं है, क्योंकि भाई इनके ऊपर ना तो आप लोगों को कोई खर्चा करना होता, ना ही इतनी मेडिसिन वगैरह की जरूरत पड़ती, और ना ही इतनी अच्छी डाइट्स की। और सबसे गजब की चीज तो ये है कि आप लोगों को रोज रोज डॉक्टर्स के चक्कर नहीं काटने पड़ते। आप लोग के किसी भी पपी को कुछ भी हो जाता है तो वो खाना पीना छोड़ देता है और वो काफी ज्यादा डलसा लगने लग जाता है। लेकिन यहाँ पर ये जो पपीज है ना ये अपनी बॉडी को खुद रिकवर करना जानते हैं, कैसे इन्हें क्या करना होता है। तो आप लोगों के अच्छे खासे पैसे ही बच जाते हैं। और लॉयल्टी की बात करें तो शायद आप लोगों को पता होगा कि इंडी डॉग से लॉयल शायद कोई डॉग ब्रीड नहीं है। और जो सेकंड डॉग ब्रीड इन्हीं ओनर के पास है वो है ये जर्मन शेफर्ड। जी गाइस, ये जो जर्मन शेफर्ड है ये भी बिल्कुल फ्री है अडॉप्शन के लिए, और ये भी एक मेल डॉग है। लेकिन गाइस इन डॉग्स को अडॉप्ट करने से पहले ना आप लोग उनसे ये डिस्कस कर लेना कि स्ट्रेंजर्स के लिए ये कितने एग्रेसिव है और कितने फ्रेंडली, क्योंकि भाई सडनली आप लोग इन्हें अडॉप्ट करके घर ले आओगे और किसी को काट वाट लिया तो आप लोग को दिक्कत हो जाएगी। और अगर किसी को काट लेते हैं तो इसका रिस्पॉन्सिबल ना तो मैं और मेरा चैनल होगा, और ना ही ओनर, या आप लोगों की खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। तो वही सेम चीजें यहाँ पर भी लागू होती है, ना तो आप लोगों को इसके ऊपर डिलीवरी मिलेगी, और अगर ओनर पैसों की डिमांड करता है तो मुझे तुरंत बताएं ताकि ओनर का नंबर रिमूव कर दूं और किसी के साथ कोई फ्रॉड ना हो। तो जो आप लोगों ने इससे पहले इंडी डॉग देखा वो 3 मंथ्स का हो चुका था, और ये जो जर्मन शेफर्ड है ये 4 ईयर्स का हो चुका है, और दोनों एक ही ओनर के पास है। एंड ओनर की जो लोकेशन है वो है चिन्हट, लखनऊ, उत्तर प्रदेश से। दोस्तों आप लोगों को डायरेक्टली जाकर अडॉप्ट करने पड़ेंगे, डिलीवरी नहीं मिलेगी। सो फाइनली अगर ओनर के मोबाइल के शुरू के 5 अक्षर की बात करें तो वो है 9198। बाकी 5 आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और गाइस अगर आप लोग भी ऐसे फ्री में डॉग्स को अडॉप्ट करना चाहते हो तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑल पर कर लेना। बाकी आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर एंड बाय बाय।